सो फ्रेंड्स, जो मेरा दो पोलर प्लॉट था वो एक पोलर प्लॉट मर गया बिकॉज जो मेरा क्रेफिश है वो पकड़ के उसको खा लिया। और ये वीडियो मेरा शाम के टाइम पे है, तो आप लोग देख सकते हैं जो पोलर प्लॉट का बॉडी है ऐसे चिकलेट्स खा रहा है, पूरा डिजॉल्व हो गया, या आप बोल सकते हैं खा लिया मेरे चिकलेट्स ने। और हाँ फ्रेंड्स, एक और चीज़ तैयार हो रहा है जो आप सभी के लिए सरप्राइज है, वो वीडियो भी जल्दी आने वाला है। और जो फिश मैं लाऊंगा वो सभी का फेवरेट फिश होने वाला है। और जितना जल्दी हो सके मैं वीडियो पोस्ट करने का कोशिश करूंगा फ्रेंड्स। और आप अगर चैनल में नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ऐसे मज़ेदार वीडियो पाने के लिए।